हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसएम्स कुकिंग चैनल। फ्रेंड्स, जैसे कि अभी कोरोना की वजह से सब लोग काढ़ा पीने लगे हैं। कुछ लोग तो दिन में डेली 2-2 बार काढ़ा पी रहे हैं। वैसे तो काढ़ा पीना सेहत के लिए अच्छा होता है, लेकिन अगर आप डेली पियोगे तो वो सेहत के लिए हानिकारक भी हो सकता है। तो वो कैसे? काढ़ा में गरम मसाले होते हैं, स्पाइसेस लाइक दालचीनी, काली मिरी, लौंग एक्सेट्रा। तो उसकी वजह से जो बॉडी का टेम्परेचर होता है तो वो बढ़ने लगता है, और अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो वो सेहत के लिए अच्छा नहीं है। उसकी वजह से स्टमक प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, पेट में गर्म फील होना या एसिडिटी होना। तो ऐसे प्रॉब्लम्स, सीवियर लेवल के प्रॉब्लम्स शुरू होने लगते हैं। इसीलिए काढ़ा वीक में एक ही बार पीना चाहिए। अगर आप डेली पियोगे तो ऐसे ही प्रॉब्लम्स, हेल्थ इश्यू शुरू होने लगेंगे। जिन लोग को सच में सिम्टम्स हो तो उन्हीं लोगों को दिन में एक बार काढ़ा पीना चाहिए, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए नहीं। इसीलिए मैं रिकमेंड करती हूँ कि काढ़ा हमें सिर्फ वीक में एक बार ही पीना चाहिए। चलिए फिर मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगी, हम काढ़ा बनाने की रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। मैं यहाँ काढ़ा 3 लोगों के हिसाब से बना रही हूँ। तो यहाँ मैंने लिया है आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, 3 लौंग और 3 काली मिरी। अगर आप 2 लोगों के लिए बना रहे हैं तो 2 लौंग और 2 काली मिरी लेना है। फिर हमें लगेगा 1 छोटी कटोरी गुड़, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर। मैंने आधा इंच गार्लिक ग्रेट करके लिया है, 1 टीस्पून अजवाइन, 8 से 10 तुलसी के पत्ते, और यहाँ पर मैंने मेथी ली है। आपके पास अगर मेथी नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मेथी के बहुत सारे फायदे होते हैं। मसल्स बिल्ड करने में मदद होती है, डायबिटीज कंट्रोल होता है, वेट लॉस भी होता है। तो ऐसे कई सारे फायदे होते हैं। चलिए फिर अब हम काढ़ा बनाते हैं। काढ़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एल्यूमिनियम का पतीला लिया है। आप अगर एल्यूमिनियम के पतीले में बनाएंगे तो बेहतर है। जैसे कि मैं 3 लोगों के हिसाब से काढ़ा बना रही हूँ तो 6 कप पानी लूंगी, और हमें 6 कप पानी को उबाल के 3 कप बनाना है, तभी जाके काढ़े का अच्छा असर होगा। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन, मेथी, फिर डालेंगे गुड़, उसके बाद डालेंगे दालचीनी, लौंग और काली मिरी। अब मैं डालूंगी 1 टीस्पून हल्दी, ग्रेटेड अदरक, और 8 से 10 तुलसी के पत्ते। अब हम इसे हाई फ्लेम पे उबालेंगे। जब तक ये आधा ना हो तब तक हमें इसे उबालना है। मैं इसे थोड़ा अब मिला लूंगी। गैस मेरी हाई फ्लेम पे है। दोस्तों, इसे हमें ऐसे ही उबालते रहना है। आप देख सकते हैं पानी का लेवल अब कम होने लगा है। इसे हम और 5 मिनट के लिए उबाल लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, काढ़ा बिल्कुल आधा हो गया है। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। तो इसे अब हम छन्नी से छान लेंगे।
आप देख सकते हैं दोस्तों, काढ़ा बराबर से 3 कप हो गया है। जैसे कि मैंने पहले भी कहा है, काढ़े को हमें रोज लेना नहीं है, तो आप इसे वीक में एक बार बनाकर पी सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।